कभी सोचा है कि भूरे बाल वाले और काले बाल वाले शेरों में क्या फर्क होता है? अब मूवी की तरह ये मत सोचना कि भूरे बाल वाला अच्छा और काले बाल वाला बुरा होता है। चलो मैं बताता हूँ, तो लाइक और सब्सक्राइब कर लो अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो, वरना ये मक्कड़ आपको काट लेगा। जिस शेर के बाल काले होते हैं ये पहचान है कि वो ही असली मर्द है, क्योंकि वो ज्यादा हेल्दी, ज्यादा स्ट्रॉन्ग और सबसे ज्यादा ताकतवर होता है। वहीं भूरे बाल वाला शेर कंपैरेटिवली हर चीज में पीछे होता है। इसीलिए फीमेल हमेशा काले बाल वाले शेर को ही चुनती है और उसे ही अपने बच्चों का बाप बनाती है।